बताइए सेठ जी क्या खाएंगे? ये जूता। सेठ जी को जूता खिलाओ। अबे जूता खिलाओ नहीं, उतार के दे। मेरा जूता लटका के रखा है तूने। देखिए सेठ जी, लोग अपनी दुकान चलाने के लिए घोड़े की नाल लगाते हैं, मैंने आपका जूता लगा दिया है। और जब से जूता लगाया मेरा धंधा इतना अच्छा चल रहा है ना कि मैं हाथ जोड़ता हूँ, मैं जूता नहीं दूंगा, होगा नहीं। अबे बिना पेंदी के लोटे, तू इधर क्या कर रहा है? इधर खाना खाने आया था। अबे तू मेरे होटल का मैनेजर है, खाना इधर खाता है? क्या है कि मेरी तनख्वाह तो आपके यहाँ खाने पीने में चली जाती है, बचता क्या? आप सोचिए मेरे फ्यूचर का क्या होगा? फ्यूचर? अरे ये गोरा, ये मेरे होटल में रहता, खाना इधर खा रहा है? सिर्फ ये गोरा ही नहीं, ये काला, वो पतला, वो मोटा, ये सारे अपने होटल में रहते हैं, लेकिन खाने यहाँ आ जाते। क्यों? मेरा खाना क्या सड़ा हुआ है? इनके पेट में दर्द होने लगता है? जहाँ से आपका खाना 4 गुना महंगा है,